गाइस हमारी ट्रेन जैसे कि कटिहार से पहुंच चुकी है। ये कटिहार स्टेशन है और यहाँ से ट्रेन हमारी निकल चुकी है। ये देखिए ये कटिहार स्टेशन है और यहाँ से हमारी मेन निकल चुकी है। और देखते हैं यहाँ ब्राउनी कितने बजे पहुँचाती है। ये कम से कम 1 घंटा लेट हो गई है और इसका टाइम था 5 बजे खुलने का, मगर खुल रही है 6 बजे। ये देखिए ये ट्रेन हमारी कटिहार से खुल चुकी है और दिखाते हैं हम आपको ब्राउनी कितना बजे पहुँचते हैं, ब्राउनी का नज़ारा क्या होता है। और वहाँ हमारे एक दोस्त भी बहुत पुराने दोस्त भी आ रहे हैं मिलने के लिए। ये देखिए ये कटिहार स्टेशन हो गया। ये देखिए ये कटिहार हो गया और भाई सब यहाँ पे खड़े हुए हैं। यहाँ पे मोबाइल भी बहुत छीना जाता है, बट आप लोग मोबाइल संभाल कर रखिएगा। ये देखिएगा